Good morning, everyone. So in this session, we will discuss about the memory, several types of memories. In the previous session, we have seen the memory classification. Now we are going to see what are the characteristics of different memories. So here, the memory can be categorized into prime memory, which is also called as main memory, and storage memory. So prime memory is further classified into read write memory and read only memory. Prime memory is used to the microprocessor uses the prime memory to store the program and to execute it, whereas if you talk about the storage memory, then storage memory में उस तरह के इंफॉर्मेशन स्टोर होते हैं जो प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के बाद, फॉर एग्जांपल जो रिजल्ट है दैट कैन बी स्टोर्ड इन द स्टोरेज मेमोरी. और स्टोरेज मेमोरी की बात करें तो माइक्रोप्रोसेसर कैन नॉट एग्जीक्यूट द प्रोग्राम्स रिटन इन द स्टोरेज मेमोरी डायरेक्टली. इफ माइक्रोप्रोसेसर हैज़ टू एग्जीक्यूट some program which is written in the or which is stored in the storage memory, then first of all microprocessor execute kare us program ko. Iske liye ye zaruri hai ki jo program wahan pe storage memory mein store hai use pehle prime memory mein transfer karna hoga, then microprocessor can execute that program. And apart from this, there are several differences also. Acha, memory ki jo size hai, the size of memory chips, the size of memory chip is specified in terms of bits. If we say that a size of memory chip is 1K, then it means since it specifies how many number of bits memory can store, if the size of memory chip is 1K, it means that memory chip can store 1024 number of bits. Okay, so in this way the memory chip size is specified. If we talk about the memory in a system, for example PC, then in a system the memory size is defined in terms of bytes. Okay, so prime memory and storage memory. There are two main categories of prime memory, that is read write memory and read only memory. Read write memory is also called as RAM. Read write memory is also called as RAM. It means random access memory. Random access memory. And random access, the meaning of random access I have already told you, that the microprocessor can access any of the registers of this memory with the same speed. Okay, so this is the meaning of random access memory. And read write memory, what the operations can be performed here? Read and write, both the operations can be performed. Means microprocessor can also read or access any data or instruction from the read write memory, or it can also perform the write operation also. It can store the data also in the read write memory. So both the operations can be performed. And this, if you talk about this memory, then random access memory is volatile. What is the meaning of volatile? Volatile means when the power is turned off. When the power is turned off, then the information stored here can be destroyed or removed. So this is the meaning of volatile. So random access memories are of two types basically, static RAM and dynamic RAM.
static RAM and dynamic RAM. So if you talk about the static RAM, then static RAM is made up of flip-flops, and in the flip-flop it is basic cell, and one flip-flop can store one bit of information and in the form of voltage. Okay, and if you talk about a memory cell, then each memory cell requires 6 transistors. Because of this reason, the memory chip of SRAM has low density, but it has high speed. Okay. Now, if you talk about dynamic RAM, so dynamic RAM is made up of MOS transistors, gates, and it stores the information in the form of charge. So if you talk about the density, then it has higher density than SRAM, but and also it consumes less power also. Whereas if you talk about read write memory, which is static in nature, it consumes more power, and dynamic memory, it consumes less power also. Okay, and in this dynamic RAM memory, there is a disadvantage also, that since it stores the information in the form of charge, so the charge, after some time, the charge is leaked. Okay, and so after some times, मतलब frequently dynamic RAM में refreshing की requirement होती है. This is the advantage, and for this purpose there is the external circuitry also required. Okay, now read only memory. So read only memory is a kind of non-volatile memory. It means the informations are not destroyed or not removed when there is a power off. Okay, agar power off hota hai to bhi informations retained rahengi read only memory mein. So read only memory jo hai, इसमें इस तरह के इंफॉर्मेशन स्टोर्ड होते हैं जिनको अल्टरेशन करने की जरूरत ना पड़े. और अगर हम रैम की बात करें, तो रैम में जो भी इंफॉर्मेशन, उनको अल्टर किया जा सकता है. रीड ओनली मेमोरी में द इंफॉर्मेशन रिटन स्टोर्ड हियर नीड नॉट टू बी ऑल्टर्ड. तो इस तरह के इंफॉर्मेशन को इसमें स्टोर करा जाता है. रीड राइट रीड ओनली मेमोरी जो है वो बेसिकली दो कैटेगरीज में क्लासिफाइड है. एक तो परमानेंट एंड एक सेमी परमानेंट. ओके, तो अगर हम परमानेंट मेमोरी की बात करें, तो परमानेंट मेमोरी में वो मेमोरीज आएंगे जिनमें जो इंफॉर्मेशन स्टोर किया गया है वो परमानेंट है, मतलब उनको अल्टर नहीं किया जा सकता है. तो इसमें दो टाइप्स हैं, एक मास्क्ड रोम है यहाँ पे, मास्क्ड रोम एंड एक पी रोम. तो अगर हम मास्क्ड रोम की बात करें, तो मास्क्ड रोम जो है इसमें जो भी बिट पैटर्न स्टोर्ड कराया जा रहा है वो विद द हेल्प ऑफ मास्किंग एंड मेटलाइजेशन की हेल्प से स्टोर कराया जा रहा है, और इसमें जो भी इंफॉर्मेशन है वो परमानेंट है, दैट कैन नॉट बी अल्टर्ड. सो दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मास्क रोम. ओके, इफ यू टॉक अबाउट द पी रोम, देन पी रोम में पी रोम का जो फुल फॉर्म है उसे हम कहते हैं प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी. तो इसमें जो टर्म है प्रोग्रामेबल पी रोम, इसका मतलब ये हुआ कि द यूजर कैन प्रोग्राम दिस मेमोरी विद द हेल्प ऑफ बर्निंग द पी रोम, एंड वंस इट इज प्रोग्राम देन द इंफॉर्मेशन रिटेन हियर इज परमानेंट. ओके, सो दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पी रोम. नाउ इफ यू टॉक अबाउट द सेमी परमानेंट काइंड ऑफ रोम्स, देन देयर आर which is also called as erasable memory. इसमें दो categories हैं, EPROM and EEPROM. So if you talk about EPROM, its full form is erasable programmable read only memory, and EEPROM its full form is electrically erasable programmable read only memory.
EPROM. EPROM is erasable programmable read only memory. It means the information program is stored here can be erased. And by what method? By exposing the memory chip to the ultraviolet rays, the information stored here can be erased. So in this way, this memory chip can also reprogram by after erasing. Okay. So these types of memories are can be reprogrammed several times and can be used in the college labs or other experimental projects. Okay. So but it has also some disadvantages that if agar ise is memory chip ko erase karna hai to ise circuit se nikalna hoga, it has to be taken out from the circuit. Okay. And agar ise erase karna hai to ek bar mein pura memory chip entire chip will be erased. And jo erasing ka jo time hai, jo pura time hai jis time mein ye erase hoga, it will take several minutes, such as 15 to 20 minutes. So this is the there are some disadvantages also. And if we talk about EEPROM, it means electrically erasable programmable read only memory. So this ROM, this type of ROM is also erasable and it can be erased several times on can be reprogrammed several times with the help of electrical signals. Okay. EEPROM jo hai, electrically erasable PROM jo hai, isme jo pure chip ko erase karne ki zarurat nahi hai, but it can be also erased at the register level. Aur isme pure chip ko erase karne ka bhi option hota hai. Aur pure chip ko erase karne mein jo time hai wo milliseconds ka hota hai, which is far less than EPROM. So iski wajah se ye expensive bhi hota hai. EEPROM is more expensive than PROM. Okay. Storage memory की अब बात करें तो storage memory जो होता है वो it is storage memory is non volatile in nature. इसका मतलब है कि when the power is turned off then also the information is retained, not destroyed. So इसमें जो है दो तरह की ये मेमोरीज होती हैं, सेकेंडरी स्टोरेज एंड बैकअप स्टोरेज. अगेन दीज आर क्लासिफाइड इनटू दिस सेकेंडरी स्टोरेज एंड बैकअप स्टोरेज इनटू सेमी रैंडम एक्सेस एंड सीरियल एक्सेस. और इनके एग्जांपल्स हैं डिस्क, फॉर एग्जांपल फ्लॉपी डिस्क, हार्ड डिस्क और मैग्नेटिक टेप्स, मैग्नेटिक बबल. ओके, चार्ज्ड कपल्ड डिवाइसेस. तो यहाँ पे ये सेमी रैंडम एक्सेस, इनका जो नेचर होता है सेमी रैंडम एक्सेस वे में भी एक्सेसिंग हो सकता है या सीरियल एक्सेस भी किया जा सकता है. सीरियल एक्सेस का मतलब है कि अगर मान लीजिए मेमोरी में जो इंफॉर्मेशन स्टोर्ड है वो कहीं उसके मिडिल सेक्शन में स्टोर्ड है, तो सीरियल एक्सेस का मतलब ये हुआ कि फर्स्ट ऑफ ऑल द फर्स्ट हाफ ऑफ द सेक्शंस इंफॉर्मेशन स्टोर्ड इन द फर्स्ट हाफ ऑफ द सेक्शंस शुड बी एक्सेस्ड फर्स्ट, देन द इंफॉर्मेशन एट द मिडिल सेक्शन कैन बी एक्सेस्ड. इसका मतलब इंफॉर्मेशन सीरियली एक्सेस हो रहा है, तो इसमें टाइम ज़्यादा लगता है. अगर कोई इंफॉर्मेशन लास्ट में स्टोर्ड है, लास्ट सेक्शन में स्टोर्ड है, तो उसमें समय ज़्यादा लगेगा, जाहिर सी बात है. तो ये इतने फास्टर नहीं होते हैं जितना कि प्राइम मेमोरी या मेन मेमोरी होती है. तो इसी वजह से जो भी प्रोग्राम्स या डेटा को एग्जीक्यूट कराना है वो मेन मेमोरी में स्टोर्ड होते हैं, बिकॉज मेन ये जो प्राइम मेमोरी में या मेन मेमोरी में स्टोर्ड होते हैं, बिकॉज इट इज़ फास्टर एंड इट्स स्पीड इज कंपेरेबल टू द माइक्रो प्रोसेसर. और अगर मान लीजिए कि कोई डेटा या प्रोग्राम स्टोरेज मेमोरी में स्टोर्ड है और उसको एग्जीक्यूट कराना है, तो माइक्रो प्रोसेसर कैन नॉट डायरेक्टली एग्जीक्यूट. If a program is to be executed by the microprocessor stored in the storage memory, then first of all it have to be copied or transferred into the prime memory or main memory, then it can be executed. So यहाँ पे हमने memory का classification देखा.
ये किस किस तरह की मेमोरीज होती हैं और क्या क्या पर्पज़ हैं, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनके। दिस ऑल स्लाइड्स कैन बी कवर्ड, वी कैन वी हैव कवर्ड ऑल दिस स्लाइड्स। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस। इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस, सो माइक्रो प्रोसेसर इंटरैक्ट्स विद द एक्सटर्नल वर्ल्ड विद द हेल्प ऑफ इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस। With the help of input devices, the informations can be entered. The example of input devices are keyboard, mouse, analog to digital converter, etc. And the example of with the help of output devices, the microprocessor send its processed results or information to the external devices. The example of output devices are printer, light emitting diodes, etc. So there are two different methods with the help of which the input output devices can be identified. दो तरह के methods हैं जिनकी मदद से input output devices को identify किया जा सकता है या address किया जा सकता है। So इनमें से जो पहला type है, the first method with the help of which input output devices can be identified is, its name is IOs with 8 bit addresses, input output devices with 8 bit addresses. So this type of method is also called as peripheral mapped IO. It is called as IOs with 8 bit addresses, as well as it is also called as peripheral mapped IO. In this method, to identify an input or output device, microprocessor unit uses 8 address lines. Okay, it uses 8 address lines. And this method is also known as IO mapped IO. Input output mapped with input output device. Okay. So this is actually 8-bit numbering system. MPU is using 8 address lines to identify an IO device. So it is 8-bit numbering system, and this numbering system is different from the 16-bit numbering system. This is an 8-bit numbering system, okay? And ये जो पूरा जो range है इसको बोलते हैं IO space. This is also known as IO space. This is called as memory space in the 16-bit numbering system, memory space. 16-bit numbering system जो है इसमें जो स्पेस है इसको बोलते हैं मेमोरी स्पेस, एंड फॉर 8-bit नंबरिंग सिस्टम इट इज कॉल्ड एज आईओ स्पेस. सो बोथ आर डिफरेंट. ओके, सो इस 8-bit नंबरिंग सिस्टम जो यूज हो रहा है इसमें कितने नंबर ऑफ एड्रेसेस हो सकते हैं, कितने नंबर ऑफ एड्रेसेस हो सकते हैं इसको 2 टू द पावर 8 से हम निकाल सकते हैं, 2 टू द पावर 8 विच इज इक्वल टू 256, विच इज इक्वल टू 256. सो 256 नंबर ऑफ 256 नंबर ऑफ इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस कैन बी आइडेंटिफाइड और एड्रेस्ड विद द हेल्प ऑफ दिस एड्रेसिंग मैकेनिज्म और दिस आइडेंटिफिकेशन मैकेनिज्म. और ये जो 256 जो नंबर ऑफ एड्रेसेस होंगे उनका जो रेंज होगा वो होगा, सिंस इट इज 8-bit नंबरिंग सिस्टम एंड MPU यूजेस 8 एड्रेस लाइंस, देयर विल बी 8 एड्रेस लाइंस 1 टू अप टू 8. ओके, सो इसमें कितने कॉम्बिनेशंस पॉसिबल हैं यहाँ पे देख सकते हैं हम कि जो मिनिमम कॉम्बिनेशन होगा एड्रेस का वो ऑल जीरो से होगा, उसके बीच में और भी कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं, और जो मैक्सिमम जो वैल्यू होगी वो ऑल वंस पे होगी, यानी सारे एड्रेस लाइंस पे वन है.
तो इन ये टोटल मिला के कितने नंबर ऑफ कॉम्बिनेशंस बनेंगे, 256। तो इस तरह से जो एड्रेस का रेंज होगा, इफ वी राइट इन द हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम, देन इट विल बी फ्रॉम 00F, सॉरी 00H टू ऑल वंस, दैट इज F F H। दिस विल बी द रेंज ऑफ एड्रेसेस एंड दिस रेंज इज कॉल्ड एज आईओ स्पेस। ओके, इट इज कॉल्ड एज आईओ स्पेस एंड द इंडिविजुअल एड्रेसेस, द इंडिविजुअल एड्रेसेस आर कॉल्ड एज आईओ। दिस इफ यू टॉक अबाउट द इंडिविजुअल एड्रेस, ये मान लीजिए जो ये इंडिविजुअल जो 256 एड्रेसेस हैं, तो एक इंडिविजुअल एड्रेस को बोलते हैं आईओ डिवाइस एड्रेस और आईओ पोर्ट नंबर, पोर्ट नंबर बोलते हैं, पोर्ट नंबर। इस इंटायर रेंज को बोलते हैं आईओ स्पेस। ओके, और इसको आईओ मैप या आईओ स्पेस, आईओ मैप भी बोलते हैं, आईओ मैप। और ये जो इंडिविजुअल एड्रेसेस हैं, इन एड्रेसेस को बोलते हैं आईओ डिवाइस एड्रेस या पोर्ट नंबर, आईओ पोर्ट नंबर, पोर्ट नंबर। ठीक है, तो अच्छा, अगर कंपैरिजन करें जो नेक्स्ट हमारा जो मेथड होगा उसके से कंपैरिजन करें, तो इसमें लेस नंबर ऑफ हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि 8 बिट एड्रेस को डिकोड करना है, जबकि हम नेक्स्ट वाले मेथड में देखेंगे कि इसमें 16 बिट को डिकोड करना है, तो उसमें ज़्यादा हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट होगी। तो इन दिस टाइप ऑफ एड्रेसिंग मैकेनिज्म लेस हार्डवेयर इज रिक्वायर्ड, सिंस देयर आर 8 एड्रेस लाइन्स, सो टू डिकोड 8 बिट एड्रेस लेस हार्डवेयर इज रिक्वायर्ड। एंड जो आईओ डिवाइसेस हैं दैट आर डिफरेंशिएटेड बाय द कंट्रोल सिग्नल्स, इसका मतलब ये हुआ कि इसमें इनपुट डिवाइसेस और आउटपुट डिवाइसेस दोनों तरह की डिवाइसेस हैं, तो उनको कैसे डिफरेंशिएट करना है, तो माइक्रो प्रोसेसर डिफरेंशिएट्स देम विद द हेल्प ऑफ कंट्रोल सिग्नल। अगर आईओ अगर इनपुट डिवाइस है, तो फॉर इनपुट डिवाइस देर विल बी आईओ रीड सिग्नल, आईओ रीड सिग्नल, एंड इफ इट इज आउटपुट डिवाइस देन फॉर दैट पर्पज इट विल बी आईओ राइट कंट्रोल सिग्नल, आईओ राइट कंट्रोल सिग्नल। ओके, एंड सो दिस इज कॉल्ड एज आईओ राइट कंट्रोल सिग्नल। अब इसमें डेटा का ट्रांसफर इस मेथड में कैसे होता है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल एमपीयू प्लेसेस द 8 बिट डेटा। अच्छा, इसमें पहले तो जो डेटा का ट्रांसफर है वो इन और आउट इंस्ट्रक्शंस की हेल्प से होता है। आगे हम लोग जब इंस्ट्रक्शन सेट पढ़ेंगे तो वहाँ पढ़ेंगे देयर आर इंस्ट्रक्शंस लाइक इन एंड आउट इंस्ट्रक्शंस, विद द हेल्प ऑफ दीज इंस्ट्रक्शंस द डेटा इज ट्रांसफर्ड बिटवीन द माइक्रो प्रोसेसर एंड इनपुट आउटपुट डिवाइसेस। कैसे होता है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल द माइक्रो प्रोसेसर प्लेसेज द 8 बिट डेटा, 8 बिट एड्रेस ऑन द एड्रेस बस, then this address is decoded with the help of external logic and then microprocessor generates the control signals related to read or write or operation. So these control signals are IO read control signal or IO write control signal. If the read operation to be performed from the input device, then the IO read control signal will be used. And if the output, if the write operation to any output device from the microprocessor will be performed, then IO write control signal will be used. So in the next step, control signal is generated, and the corresponding that specific input or output device is enabled. Then data is can be transferred within the input output device and माइक्रोप्रोसेसर विद द हेल्प ऑफ डेटा बस। तो इस तरह से इसमें ऑपरेशन परफॉर्म होता है।
सो जो अब नेक्स्ट जो मेथड है या स्कीम है जिसके थ्रू आईओ डिवाइसेस को आइडेंटिफाई किया जा सकता है, दैट इज नेम्ड एज आईओज विथ 16 बिट एड्रेसेस। इसको हम कहते हैं मेमोरी मैप्ड आईओ। इस तरह के आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस या स्कीम में जो माइक्रो प्रोसेसर यूनिट है, इट यूजेस 16 एड्रेस लाइंस, इट यूजेस 16 एड्रेस लाइन। सो दिस इज 16 बिट नंबरिंग सिस्टम। और इसमें कितने नंबर ऑफ लोकेशंस पॉसिबल हैं? इसमें 2 to the power 16 कॉम्बिनेशंस विल बी देयर, जिससे जो इट कैन बी रिटन इनटू 2 to the power 6 इनटू 2 to the power 10, इट विल रिजल्ट इन 64K, 64K, एंड वन लोकेशन कैन स्टोर 8 नंबर ऑफ बिट्स, सो इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज 64 किलोबाइट्स। ओके, सो इन दिस टाइप ऑफ एड्रेसिंग स्कीम एमपीयू यूजेस 16 एड्रेस लाइंस। और इसमें जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस और जो मेमोरी है, बोथ आर ट्रीटेड एज मेमोरी, द आईओ डिवाइस एज वेल एज द मेमोरी इटसेल्फ, बोथ आर ट्रीटेड एज द मेमोरी लोके मेमोरी। इसका मतलब ये हुआ कि जिस तरह से मेमोरी से डेटा ट्रांसफर होता है, उसी तरह से आईओ डिवाइसेस से भी डेटा का ट्रांसफर होगा। ठीक है, क्योंकि इसमें भी 16 एड्रेसिंग लाइन का यूज हो रहा है। इस तरह से जो इसका मेमोरी स्पेस बनेगा, जो स्पेस होगा वो 64K का होगा, और इट विल बी सेम फॉर बोथ आईओ डिवाइसेस एंड ऑल्सो फॉर मेमोरी। तो इसमें जो माइक्रो प्रोसेसर यूनिट है, वो मेमोरी से डेटा को ट्रांसफर करने के लिए या आईओ डिवाइसेस से डेटा को ट्रांसफर करने के लिए सेम कंट्रोल सिग्नल्स का यूज करता है, सेम कंट्रोल सिग्नल्स का, जो मेमोरी में जो यूज करेगा कंट्रोल सिग्नल वही आईओ डिवाइसेस में भी करेगा। तो एमपीयू यूजेस द सेम कंट्रोल सिग्नल्स एंड इंस्ट्रक्शंस फॉर विच इट इज यूजिंग फॉर द मेमोरी, एंड आईओज एंड मेमोरी शेयर द सेम मेमोरी मैप ऑफ दिस 64K। ठीक है, तो दीज आर द बेसिक डिफरेंसेस बिटवीन these types of identification scheme, that is IOs with 8-bit addresses, this is also called as peripheral mapped IO, and second is IOs with 16-bit addresses, this is also called as memory map IO, memory mapped IO. So this topic, input and output devices, has been covered. Now we are moving forward for the next topic, that is 8085 microprocessor. अब हम 8085 microprocessor के बारे में स्टार्ट करते हैं। तो 8085 माइक्रोप्रोसेसर जो है, इट वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय इंटेल, इट वाज इंट्रोड्यूस्ड बाय इंटेल। और 8085 माइक्रोप्रोसेसर है, इसमें अगर हम एड्रेस लाइंस और डेटा लाइंस की बात करें, अगर एड्रेस लाइंस की बात करें तो एड्रेस लाइन, देयर आर 16 नंबर ऑफ एड्रेस लाइंस देयर इन द 8085 माइक्रोप्रोसेसर। और अगर डेटा लाइंस की बात करें तो देयर आर 8 नंबर ऑफ डेटा लाइन्स इन द 8085 माइक्रोप्रोसेसर। हम आगे जब इसके आर्किटेक्चर के बारे में और पिन डायग्राम के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, तो वहां देखेंगे कि दीज आर नॉट सेपरेट लाइन्स, दीज आर नॉट सेपरेट लाइन्स, बट देयर आर टोटल नंबर ऑफ 16 लाइन्स एंड 8 लाइन्स आर मल्टीप्लेक्स्ड। आउट ऑफ 16, 8 लाइन्स आर मल्टीप्लेक्स्ड, विच आर यूज एज विच कैन बी यूज एज बोथ लोअर ऑर्डर एड्रेस लाइन्स एंड डेटा लाइन्स, एंड द रिमेनिंग 8 लाइन्स आर यूज एज हायर ऑर्डर एड्रेस लाइन्स। तो इस तरह से यहाँ पे ये जो लाइन्स होती हैं वो मल्टीप्लेक्सड होती हैं। ठीक है, अब हम इसकी आईसी के बारे में जब स्टडी करेंगे तो देखेंगे कि दिस इज अ 40-पिन आईसी विच इज प्रेजेंट इन ड्यूअल इन लाइन पैकेज, ड्यूअल इन लाइन पैकेज। और
ये जो 64 किलोबाइट ऑफ मेमोरी है इसका डिस्कशन हमने ऑलरेडी किया हुआ है. ये कैसे आया है कि सिंस अच्छा द मेमोरी साइज, मेमोरी साइज दैट व्हाट इज द मैक्सिमम मेमोरी साइज विच कैन बी यूज्ड बाय अ प्रोसेसर इज डिसाइडेड बाय द इट्स नंबर ऑफ एड्रेस लाइंस. तो इसी तरीके से अगर नंबर ऑफ एड्रेस लाइंस और मेमोरी साइज या मेमोरी लोकेशंस के बीच में जो फॉर्मूला है जो हमने देखा था कि यहाँ पे नंबर ऑफ स्मॉल एन क्या है, नंबर ऑफ एड्रेस लाइंस एंड दिस कैपिटल एन इज नंबर ऑफ एड्रेसेस और नंबर ऑफ मेमोरी लोकेशंस. सो यहाँ पे जो नंबर ऑफ स्मॉल एन जो है स्मॉल एन नंबर ऑफ एड्रेस लाइंस ये 16 है. तो यहाँ से हम मेमोरी की साइज क्यों कैलकुलेट कर सकते हैं दैट विल बी ऑफ 16 किलो 16 के. एंड सिंस वन लोकेशन कैन स्टोर 8 bits ऑफ डेटा और 1 byte ऑफ डेटा सो दिस इज रिप्रेजेंटेड एज 64 किलोबाइट ऑफ मेमोरी. यहाँ पे वो पॉइंट कवर हुआ है. देखिए लो ऑर्डर एड्रेस बस इज मल्टीप्लेक्स्ड विद द डेटा बस एंड दिस माइक्रोप्रोसेसर 8085 माइक्रोप्रोसेसर रिक्वायर्स अ +5 volt सिंगल पावर सप्लाई एंड इट कैन ऑपरेट विद द 3 MHz क्लॉक. ठीक है तो अब इसके पिन डायग्राम पे थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं. पिन डिस्क्रिप्शन ऑफ 8085 यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इट इज अ 40 pin IC 1 to 20 हियर एंड 21 to 40 हियर विच इज पैक्ड इन DIP ड्यूअल इन लाइन पैकेज. ठीक है अब इसके अगर पूरे पूरे अगर इसके पिन डायग्राम की बात करें जो टोटल नंबर ऑफ जो पिन्स हैं या जो टोटल नंबर ऑफ सिग्नल्स हैं वो 40 हैं. इस इन सारे सिग्नल्स को 8085 के इन सारे सिग्नल्स को कुछ ग्रुप्स में क्लासिफाई कर सकते हैं जैसे कि वो ग्रुप्स यहाँ पे मेंशन हैं. फॉर एग्जाम्पल एड्रेस बस एंड डेटा बस. तो पहला ग्रुप हो गया एड्रेस बस का, दूसरा ग्रुप हो गया डेटा बस का. फिर तीसरे ग्रुप की बात करें तो कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल्स. ये जो सारे 40 नंबर ऑफ सिग्नल्स या पिंस हैं इनको कुछ ग्रुप में यहाँ पे हम कैटेगराइज कर रहे हैं. ठीक है तो पहली कैटेगरी हो गई एड्रेस बस, दूसरी डेटा बस एंड थर्ड इज कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल्स. फिर चौथे कैटेगरी की बात करें तो उसमें आ जाएंगे पावर सप्लाई एंड फ्रीक्वेंसी सिग्नल्स. पावर सप्लाई एंड फ्रीक्वेंसी सिग्नल्स. फिर नेक्स्ट कैटेगरी की बात करें तो एक्सटर्नली इनिशिएटेड सिग्नल्स. ठीक है और इसके अलावा सीरियल IO पोर्ट्स. तो इस तरह से हम टोटल 6 कैटेगरीज में इन 40 नंबर ऑफ सिग्नल्स को क्लासिफाई या डिवाइड कर सकते हैं. पहला हो गया एड्रेस बस, दूसरा हो गया डेटा बस, थर्ड इज कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल, फोर्थ इज पावर सप्लाई एंड फ्रीक्वेंसी सिग्नल्स, फिफ्थ इज एक्सटर्नली इनिशिएटेड सिग्नल्स एंड लास्ट इज सीरियल IO पोर्ट्स. तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो लिखा हुआ है X1 X2 रीसेट आउट SOD SID ट्रैप ये जो सारे नाम यहाँ पे रिटर्न इनको हमने 6 कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है और इनको वन बाय वन देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि किस पिन का क्या मतलब है, किस सिग्नल का क्या मतलब है. यहाँ पे लिखा हुआ है द सिग्नल्स ऑफ 8085 कैन बी क्लासिफाइड इनटू 6 ग्रुप्स. ओके एड्रेस बस, डेटा बस, कंट्रोल एंड स्टेटस सिग्नल्स, पावर सप्लाई एंड फ्रीक्वेंसी सिग्नल्स, एक्सटर्नली इनिशिएटेड सिग्नल्स एंड सीरियल IO पोर्ट्स. सो इफ यू टॉक अबाउट द एड्रेस बस फर्स्ट काइंड ऑफ पिंस दैट इज हियर. यहाँ पे हम देख सकते हैं
AD0 से AD0, AD1, AD2, AD3, 4, 5, AD6, AD7, तो यहाँ पे 8 नंबर ऑफ लाइंस हो गई, और यहाँ पे दैट इज फ्रॉम 12, पिन नंबर 12 टू पिन नंबर 19, AD0 टू AD7, देन फ्रॉम पिन नंबर 21 टू 28, A8 टू A15, सो दीज आर द टोटल नंबर ऑफ 16 लाइंस विच आर कॉल्ड एज एड्रेस बस. सो दिस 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 एड्रेस बस इज स्प्लिटेड इन टू टू पार्ट्स, इट हैज टू सेगमेंट्स. यहाँ पे हम देख सकते हैं जो सेगमेंट्स है दो पार्ट्स में डिवाइड है, A8 टू A15 एंड AD0 टू AD7. A8 टू A15 एंड AD0 टू AD7, दिस वन. तो ये जो टोटल नंबर ऑफ 16 लाइंस है और ये दो सेगमेंट्स में डिवाइड है, तो जो पहला सेगमेंट इसका ये है, जो A8 टू A15 है, ये जो लाइंस है दीज लाइंस आर यूज्ड फॉर हाई ऑर्डर एड्रेस. एक्चुअली देयर आर टोटल नंबर ऑफ जो एड्रेस लाइंस है वो 16 है, ठीक है, और जो इस तरह से जो एड्रेस होगा वो 16 बिट का होगा. दैट विल बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. जो अपर 8 बिट्स हैं उनको बोलते हैं हाई ऑर्डर एड्रेस, और ये जो लोअर 8 बिट्स हैं इनको बोलते हैं लो ऑर्डर एड्रेस. ओके, हाई ऑर्डर एड्रेस एंड दिस इज लो ऑर्डर एड्रेस. तो ये जो A8 टू A15 है इनका पर्पज है, इट इज दीज लाइंस आर यूज्ड फॉर हाई ऑर्डर एड्रेस. और क्योंकि ये लाइन सिर्फ और सिर्फ एड्रेस के लिए यूज हो रही है, सो दीज आर यूनिडायरेक्शनल इन नेचर सिंस दीज लाइंस आर यूज्ड फॉर ट्रांसफरिंग द एड्रेस. ओके, सो दीज आर यूनिडायरेक्शनल इन नेचर. व्हिच लाइंस आर यूनिडायरेक्शनल? A8 टू A15 लाइंस आर यूनिडायरेक्शनल इन नेचर. इफ यू टॉक अबाउट AD0 टू AD7 लाइंस, देन इन लाइंस की बात हो रही है, AD0 से AD7 लाइंस की बात हो रही है, और ये जो हाई ऑर्डर वाली जो लाइंस थी 8 से 15 थी, इनके हमने डिस्कस कर लिया. नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट AD0 टू AD7. सो इन लाइंस की अगर बात करें तो दीज लाइंस आर मल्टीप्लेक्स्ड, मल्टीप्लेक्स्ड होती हैं ये लाइंस. मल्टीप्लेक्स्ड हैं तो दीज लाइंस कैन बी यूज्ड फॉर द टू पर्पसेस, टू डिफरेंट पर्पसेस. एक पर्पस इसका हो गया लो ऑर्डर एड्रेस का, और दूसरा जो पर्पज है इसका डेटा बस का है, ठीक है, डेटा बस का. सो दीज AD0 टू AD7 लाइंस आर मल्टीप्लेक्स, एंड सिंस इन लाइंस के थ्रू डेटा का भी ट्रांसफर हो सकता है और एड्रेस का तो हो ही सकता है, सो दीज आर बाईडायरेक्शनल लाइंस. ओके, एंड दीज लाइंस कैन बी यूज्ड फॉर टू पर्पसेस, दैट इज फॉर लो ऑर्डर एड्रेस एज वेल एज फॉर द डेटा. तो इनका दो पर्पज है. तो अब इनमें जो ये मल्टीप्लेक्स है इनको डीमल्टीप्लेक्स किया जा सकता है विद द हेल्प ऑफ सिग्नल ALE एंड लैच. एक लैच और ALE सिग्नल के हेल्प से इनको डीमल्टीप्लेक्स किया जा सकता है, विच वी विल सी इन द लेटर पोर्शन ऑफ द आफ्टर द पिन डायग्राम. ओके, For now, we should understand that there are total number of 16 address lines, and these address lines have two segments. The higher segment is called as A8 to A15, which is bidirectional and used for high order address, and the lower segment is called as AD0 to AD7. And these lines or these signals are multiplexed, and these are bidirectional and can be used for two purposes. One is for low order address bus and the second one is the data bus. ठीक है, तो अब next जो इसमें दोनों cover हो गए, पहला category address bus and दूसरा data bus. Now we are going to see the different types of pins or signals. These are the
control and status signals. These are the control and status signals. So अगर हम control और status signals की बात करें तो इसमें दो control signals होती हैं, read control signal which is represented by RD bar and write control signal which is represented by WR bar. Bar here represents that these signals are active low. These signals are active low. And there are three status signals also. One is IUM bar and the two status signals are S1 and S0. First of all, we start with the ALE. This is called as address latch enable. Address latch enable. अब इसका purpose क्या है? It is used to latch the low order address from the multiplexed bus and generate a separate set of 8 address lines A0 to A7. It is used to latch the low order address from the multiplexed bus and generate a separate set of 8 address lines, that is A0 to A7. ये कैसे काम करता है? इसको हम लोग next session में देखेंगे, जहाँ पे ALE और latch का use किया जाएगा. ये जो पिन है ALE, यहाँ पे देख सकते हैं, पिन नंबर 30 is ALE. तो if there is high on this pin, it means all the 16 lines will act as address bus. And if there is zero on this pin, then the A8 to A15 lines are act as address bus, and these AD0 to AD7 lines are acting as data bus. ठीक है, तो यहाँ से ये use है इसका ALE का. If now the control signals are read control signal and write control signals, both are active low. Read control signal is low, active low control signal, and this यहाँ पे हम देख सकते हैं read and write control signals pin number 31 and 32. If there is low on this pin, or this pin activates that, this pin indicates that actually this pin indicates that the selected IO or memory device, जो भी IO or memory device जिसको select किया गया with the help of address bus, that location is need to be read. ये indicate करता है, जो read control signal है indicate करता है, if it is activated then it indicates that the selected memory or input output location is to be read and the data is available on the data bus. और write control signal की बात करें तो it is also active low signal and it indicates that the data which is available on the data bus is to be written on the selected memory or IO location. ये signal अगर active है तो indicate करता है कि जो भी data bus पे available है उसको selected location पर write किया जाना है. So after that, after this control signal, the data available on the data bus is written onto the selected location. Next status signal is IO or M bar. It indicates input output and indicates memory. So this pin number 34 here. This pin is used to differentiate that whether the operation is going to be performed between IO and microprocessor or between memory and microprocessor. So it differentiates between the input output and memory operation. If there is high on this pin, then it indicates that it is a IO related operation, and if there is low on this pin, it indicates that it is a memory related operation and the operation is to be performed between the microprocessor and memory. The next status signals are S0 and S1. These are also the status signals. S1 and S0
can identify various operations. For example, fetch operation, memory, if you talk about only read operation, it can also be memory or IO related read. Then write operation. So like these operations, S1 and S0 can identify various operations, and these are the examples. For fetch operation, S1 and S0, there will be once on all these pins, it indicates the fetch operation. And for read operation, there will be one on S1 and 0 on S0. And for the write operation, there will be 0 on S1 and S0 pe, yahan pe 1 hoga. So for different operations, there are different combinations. अच्छा, अगर ये मेमोरी से रिलेटेड ऑपरेशन है कि जो रीड ऑपरेशन है ये मेमोरी से रिलेटेड है कि आईओ से रिलेटेड है, इट इंडिकेटेड बाय दिस आईओ एम बार. इट इफ इट इज रिलेटेड टू द आईओ और डिवाइस, देन देयर विल बी वन ऑन दिस पिन, एंड इट इज रिलेटेड विद द मेमोरी, देन देयर विल बी जीरो ऑन दिस पिन. So we can see that these S1 and S0 can identify various operations like these operations. In the next category, there are power supply and clock frequency signals. So power supply and clock frequency. तो यहाँ पे देख सकते हैं हम VCC और VSS. VCC here pin number 40, VSS pin number 20, X1, X2 ये frequency के लिए हैं, pin number 1 और 2 पे, और एक pin है यहाँ पे pin number 37 पे clock out. तो ये जितने pins हैं VCC, VSS, X1, X2 and ये clock out, these are signals are called as power supply and frequency signals. तो ये जो VCC है, it is used for 5 volt power supply. VSS जो है, it is used for ground reference, and X1 X2 जो है, X1 X2 pins हैं, इन पर crystal oscillator connect होता है, okay? इन पर जो है, crystal oscillator connect होता है, and जो भी frequency generate होती है, that is internally divided by 2. जो भी frequency generate हो रही है, वो internally 2 से divide हो जा रही है. तो अगर मान लीजिए, जो हमने इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में भी पढ़ा था 805 पे कि इट कैन बी ऑपरेटेड एट 3 मेगाहर्ट्ज, तो अगर 3 मेगाहर्ट्ज पे ऑपरेट करना है तो इसे क्रिस्टल जो है उसकी फ्रीक्वेंसी 6 मेगाहर्ट्ज की होनी चाहिए, सिंस इट इज बीइंग इंटरनली डिवाइडेड बाय 2. सो X1 एंड X2 पिंस पे क्रिस्टल ऑसिलेटर कनेक्ट होता है, ठीक है, फॉर द फ्रीक्वेंसी. अब क्लॉक आउट की बात करें, तो ये जो क्लॉक आउट जो सिग्नल है, इसको हम बोलते हैं क्लॉक आउटपुट. एंड इसका यूज किया जा सकता है, इसका यूज करके जो सिस्टम का क्लॉक मिल रहा है यहाँ से X1 X2 से, जो सिस्टम का क्लॉक मिल रहा है, इस क्लॉक को अदर डिवाइसेस के लिए भी यूज किया जा सकता है विद द हेल्प ऑफ दिस क्लॉक आउटपुट सिग्नल, ठीक है. तो यहाँ पे इस तरह से ये पावर सप्लाई एंड क्लॉक फ्रिक्वेंसी में इतने तरह VCC, VSS, X1, X2, क्लॉक आउट, ये सिग्नल्स कवर हो गए. इसके बाद एक्सटर्नली इनिशिएटेड सिग्नल्स की बात करें, एक्सटर्नली इनिशिएटेड सिग्नल्स की, तो एक्सटर्नली इनिशिएटेड में जो सिग्नल्स आएंगे वो इंटरप्ट सिग्नल्स आएंगे. इंटरप्ट सिग्नल्स की बात करें तो इंटरप्ट्स में आप हम यहाँ पे देख सकते हैं पिन नंबर 6 से लेके पिन नंबर 10 तक, देर आर 5 इंटरप्ट्स, ट्रैप, RST 7.5, RST 6.5, RST 5.5, INTR. और ये जो INTA बार है पिन नंबर 11 पे, दिस इज यूज्ड फॉर इंटरप्ट एक्नॉलेज पर्पज. तो देर आर 5, दीज आर द 5 इंटरप्ट्स, ठीक है. तो इफ इनका काम क्या है, इफ एन एक्सटर्नल डिवाइस, अगर किसी एक्सटर्नल डिवाइस
अगर माइक्रो प्रोसेसर को विद द हेल्प ऑफ दीज पिंस एक्सटर्नल डिवाइस कैन इंटरप्ट माइक्रो प्रोसेसर टू परफॉर्म सम अदर टास्क. सो दीज आर दीज पिंस कैन बी यूज एज इंटरप्ट पिंस. और जो INTA बार है पिन नंबर 11 पे, दिस इज यूज फॉर इंटरप्ट एक्नॉलेज सिग्नल. ओके, एक्सटर्नली इनिशिएटेड सिग्नल्स में इन इंटरप्ट सिग्नल्स के अलावा और भी सिग्नल्स हैं, लाइक होल्ड, HLDA, रेडी, रीसेट इन एंड रीसेट आउट. होल्ड पिन नंबर 38 एंड 39, होल्ड 38 HLDA एंड 39 फॉर होल्ड. रेडी पिन नंबर 35, ओके, और रीसेट इन पिन नंबर 36 एंड पिन नंबर 3 इज फॉर रीसेट आउट. तो जो होल्ड पिन है उसका क्या काम है? उसका काम ये है कि व्हेन दिस सिग्नल इंडिकेट और दिस पिन इंडिकेट्स दैट एक्सटर्नल पेरिफेरल डिवाइस इज रिक्वेस्टिंग फॉर द यूज ऑफ बसेज ऑफ द माइक्रो प्रोसेसर. एक्सटर्नल डिवाइस माइक्रो प्रोसेसर के जो बसेज हैं, एड्रेस बस, डेटा बस, उनको यूज करने के लिए रिक्वेस्ट कर रही है. ये होल्ड सिग्नल इंडिकेट करता है. एक्सटर्नल डिवाइसेस लाइक DMA, ये हम लोग पढ़ेंगे आगे नेक्स्ट सेशंस में. DMA इसको बोलते हैं डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस. तो एक्सटर्नल डिवाइस लाइक DMA कंट्रोलर इज रिक्वेस्टिंग द यूज ऑफ बसेस ऑफ द माइक्रो प्रोसेसर. इट इज इंडिकेटेड विद द हेल्प ऑफ होल्ड पिन. और ये जो HLDA है ये होल्ड का एक्नॉलेज है. होल्ड, इट इज होल्ड एक्नॉलेज टू एक्नॉलेज दैट होल्ड सिग्नल. नेक्स्ट पिन इज रेडी. सो रेडी जो है इट इज यूज टू डिले द माइक्रो प्रोसेसर सिंस माइक्रो प्रोसेसर इंटरेक्ट्स विद द एक्सटर्नल पेरिफेरल डिवाइसेस एंड द एक्सटर्नल पेरिफेरल डिवाइसेस आर जनरली स्लोअर इफ यू कंपेयर विद द माइक्रो प्रोसेसर. सो टू सिंक्रोनाइज बोथ दिस पिन इज यूज. सो दिस इफ दिस पिन is used to delay the microprocessor read or write cycles. Reset in and reset out, these two are reset pins. So reset in is active low signal, and when this pin is activated or this signal is activated by low signal, then the program counter is set to zero. Okay, द प्रोग्राम काउंटर इज सेट टू जीरो. और प्रोग्राम काउंटर सेट जीरो सेट होने का मतलब है जो एग्जीक्यूशन होगा वो जीरो जीरो एड्रेस से स्टार्ट होगा. सो द MPU इज रीसेट. एंड रीसेट आउट पिन ये शो करता है कि जो MPU है, MPU इज बीइंग रीसेट, ये शो करता है. और इट कैन ऑल्सो बी यूज टू रीसेट द अदर एक्सटर्नल डिवाइसेस. इट कैन ऑल्सो बी यूज टू रीसेट अदर एक्सटर्नल डिवाइसेस. नेक्स्ट टाइप ऑफ पिन्स आर सीरियल IO पोर्ट्स, दैट इज SID एंड SOD. यहाँ पे हम देख सकते हैं पिन नंबर 4 इज SOD एंड पिन नंबर 5 इज फॉर SID. ठीक है, तो दीज पिन्स SID एंड SOD पिन्स आर यूज्ड फॉर द सीरियल ट्रांसमिशन ऑफ डेटा. In serial transmission of data, data can be transferred bit by bit at a time. So the pin SID, it is used for, it is actually serial input data. It is used for serial input data transmission, and pin SOD is used for serial output. It is serial output data, and it is used for serial for output data transmission serially. Okay, so in this way we have covered all the pins of 8085 microprocessor. यहाँ पे हम देख सकते हैं we have covered all the pins. These all pins have been discussed. S1 also and S0 also have been discussed. So in this session we have discussed about pin description of 8085. In the next session, we will discuss about the
architecture of the 8085. Okay. Thank you.